अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारे पास ये पंखा है जिसकी फ्रंट आगे वाले बॉडी का हिस्सा टूट गया है। ये फिक्स बॉडी वाला है, तो ये वाली प्लेट इसके ऊपर फिक्स करने जा रहे हैं। किस तरह फिक्स होती है मैं आपको दिखाता हूँ। जो फिक्स बॉडी वाले होते हैं जो टूट जाते हैं उनको प्लेट किस तरह लगती है ये देखें। शायद हमने बनवा लिया, अभी आपको प्रोसेस दिखाता हूँ कि हमने किस तरह बनाया। और ये प्लेट का कलर बहुत ज़्यादा लंबा था तो उस्ताद इसे काट के छोटा कर रहा है कलर को, ताकि हमारी प्लेट के ऊपर फिट हो जाए। ये देखिए कलर हमने काट दिया, प्लेट बिल्कुल पतली कर दिया ताकि बैरिंग साइज बिल्कुल पूरा आ जाए उसी रूटर के ऊपर, और यही वाली प्लेट उसके ऊपर फिट हो जाएगी। ये देखें ये साथ साथ कटाई कर रहे हैं इसकी। तो अभी इसकी बॉडी की जैसे हमने कटाई किया, ये देखें ये हमने बॉडी की कटाई की है फिक्स बॉडी वाली की। वो पहले वाली जो उसके बॉडी का हिस्सा था वो काट देंगे और कलर नुमा बना देंगे, और उसका मेल फीमेल का कपलिंग बनाएंगे जैसे प्लेट की होती है। फिर आप इजीली इसको खोल भी सकते हो, लगा भी सकते हो। अगर आपके पास कोई इस तरह का केस आता है तो आप इस तरह इसको हल कर लीजिए, बड़ी ईजी तरीका है। पंखा ज़ाया होने से बच जाता है। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दें। बहुत शुक्रिया।